हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अल्लाह के हुक्म से आप सभी खैरियत से होंगे। चलिए, बहुत दिनों के बाद हम आपको एक फार्मूला बता रहे हैं जो बहुत ही कारगर है। बहुत से हमारे हकीम दोस्त इसको बनाते हैं। वैसे आप फार्मूला अपने तरीके से बना सकते हैं। इसमें कुछ चीज़ें अगर छूट गई और मिला सकते हैं और इसकी मात्रा कम बत्ती कर सकते हैं। यह आपके लिए सिर दर्द, आँखों की रोशनी, मानसिक कमजोरी और जो मौसम परिवर्तन होता रहता है उसमें बार बार नज़ले की शिकायत, एलर्जी, नज़ला या आपको खांसी जुकाम होना, नाक से पानी आना। बहुत से डॉक्टर बता देते हैं कि नाक की हड्डी बढ़ गई या भूल लग जाती है बार बार। उसके लिए बहुत ही अच्छा फार्मूला है। इसमें आपको क्या करना है, आपको पंसारी की दुकान से कुछ दवाइयाँ लानी है, उनको अच्छी तरह से कूट पीट कर मिलाकर चूर्ण बनाकर लेना है। इसमें क्या करना है, 100 ग्राम आपको मगज़ बादाम लेने हैं, यानी कि बादाम 100 ग्राम लेने और 100 ग्राम खसखस लेनी है, 100 ग्राम मीठा बच, 100 ग्राम सौंफ, 100 ग्राम त्रिफला, 100 ग्राम धनिया, 100 ग्राम मुलेठी और 100 ग्राम सफ़ेद मिर्च लेनी है, 100 ग्राम उस्तो खद्दूस, 50 ग्राम सफ़ेद जीरा और 50 ग्राम छोटी इलायची, 20 ग्राम लोहो बसम, 1 ग्राम मोती पिष्टी बसम, 1 ग्राम रजत बसम, 20 ग्राम सप्तामृत लोहो। ये सब चीज़ें लेकर आप अच्छी तरह से साफ करके सुखाकर इनको कूट पीस ले और इनका चूर्ण बना लीजिएगा। आप चूर्ण बनाकर इसको अच्छी तरह से कांच की शीशी में रख कर, यानी कि उसको बंद कर कर रख दीजिएगा उसमें। और जब आप इसको रख देंगे, जब आपका चूर्ण बन गया, तैयार हो गया, तो आपको क्या करना, 5 या 10 ग्राम चूर्ण रोजाना या तो शहद में मिलाकर आप इसको गरम हल्के निवाए पानी से ले लीजिएगा, या आप इसको बिना शहद में मिलाकर भी ले सकते हैं। सुबह शाम गर्म पानी से, चाय से या दूध से लीजिएगा। इंशाल्लाह आपका कितना भी पुराना नज़ला, जुकाम, खांसी या एलर्जी हो, सब अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे, इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और हमारी वीडियो अपने दोस्तों को भेजिएगा, ताकि हमारी वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे और उसका नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। अल्लाह आप सबको खैरियत रखे, अल्लाह आप सबको खुशी से रखे। अल्लाह हाफिज़। आमीन सुमा।